एंकर राजविंदर कौर की तरफ से इंडिया क्राइम न्यूज देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है। आज लुधियाना के गुलाबी बाग एरिया में मुस्लिम भाईचारे की तरफ से वक्फ बोर्ड की तरफ से अलॉटमेंट की गई जमीनों की अलॉटमेंट को रद्द करने की मांग को लेकर एक प्रेस वार्ता की गई, जिसमें बोलने वाले नुमाइंदों ने वक्फ बोर्ड के नुमाइंदों पर कई इल्जाम लगाते हुए कहा कि वक्फ बोर्ड को चलाने वाले लोगों की तरफ से मुस्लिम भाईचारे की बेशकीमती जमीनों को अपने जो हितों को अलॉटमेंट कर अपने समूचे मुस्लिम भाईचारे के साथ धोखा किया जा रहा है। चेयरमैन ने किया सभी आरोपों से इनकार। लुधियाना से रामकृष्ण अरोड़ा की खास रिपोर्ट मिलेंगे अगली खबर के साथ। देखते रहें इंडिया क्राइम न्यूज। धन्यवाद। जब चेयरमैन नूं समा होण लगा, कांग्रेस ने चेयरमैन बिठाया और ड्यूटी चेयरमैन दी वक्फ बोर्ड दे मेंबरां दी ते अफसरां दी बनदी सी कि जिहड़े अकाली दल वेले भी अलॉटमेंट हुई उन्होंने इंस्पैक्शन करके चैक करके रीचैक करके उन्होंने सैट कर दे। ਅੱਜ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵਕਫ ਬੋਰਡ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਨੇ ਉਹ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਦੇਖੋ ਕਾਲੀਆਂ ਭੇਡਾਂ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਅੱਛੇ ਬੁਰੇ ਇਨਸਾਨ ਹਰ ਕੌਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਨੌਲੇਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਕਿ ਕੁਛ ਦਲਾਲ ਕਿਸਮ ਦੇ ਸਫੇਦ ਪੋਸ਼ ਬੰਦੇ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ, ਖਾਸ ਕਰ ਮੁਸਲਿਮ ਕੌਮ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਕਪੜਾ ਪੱਟੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਚੌਧਰੀ ਬਣ ਕੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਕਬਰਾਂ ਪੱਟੀਆਂ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਮਾਮਲਾ ਸੋਲ ਆਊਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਕਬਰਸਤਾਨ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਣਾ। ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਇੰਸਪੈਕਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਬਰਸਤਾਨ ਦੀ ਬਾਉਂਡਰੀ ਕਰਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਕਰਕੇ ਕਾਗਜ਼ਾਂ ਰਾਹੀਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਸਿਰਫ ਗੱਲਾਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਲਾਟਮੈਂਟ ਹੋਈਆਂ, ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲ ਅਕਾਲੀ ਬੀਜੇਪੀ ਸਰਕਾਰ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ 10-10 ਕਿੱਲੇ ਜਿਹੜੀ ਅਲਾਟਮੈਂਟ ਹੋ ਕੇ ਵਿਕੀ ਗਈ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਉਹ ਐਜ਼ ਪਰ ਲਾ ਅਲਾਟਮੈਂਟ ਹੋਈ ਹੈ ਤਾਂ ਮੌਜੂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਬਿਠਾਇਆ ਉਹਦੀ ਡਿਊਟੀ ਬਣਦੀ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਬੋਰਡ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਬਣਦੀ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਈਓ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ IAS ਅਫਸਰ ਕੁਰਸੀਆਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਬਣਦੀ ਸੀ। ਜੇਕਰ ਉਹ ਗਲਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਸਾਫ਼ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਫਸਰਾਂ ਦੀ ਮਿਲੀ ਭੁਗਤ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਮੰਗ ਕਰਦਾ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਵ ਨਿਯੁਕਤ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ, ਇਹ ਮੈਂ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ, ਅਤੇ ਸਰਦਾਰ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨਾਂ ਦੀ ਅਲਾਟਮੈਂਟ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕਰਾ ਕੇ ਕਰਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਉੱਥੇ ਕਲੋਨੀਆਂ ਕੱਟੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਕਬਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਟਰੈਕਟਰ ਚਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਖੇਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਜਿਸ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਧਾਰਮਿਕ ਭਾਵਨਾ ਆਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਬਣਦੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਬੋਰਡ ਦਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਹਟਾ ਕੇ ਕੋਈ ਇਮਾਨਦਾਰ ਬੰਦਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਲਗਾਇਆ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਬਰਸਤਾਨਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈਂਡਓਵਰ ਬਾਉਂਡਰੀ ਕਰਾ ਕੇ ਕਾਗਜ਼ ਰਾਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ, ਇਕੱਲਾ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਮਸਤ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੇ ਨਿਰਣੈ ਕੀਤਾ ਮਨਿਓਰਟੀ ਕੌਂਸਲ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਟੋਟਲ ਬਾਈਕਾਟ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ ਅਤੇ ਕਰਪਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਲਿਪਤ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਅਫਸਰ ਰਲੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੈ, ਕੁਝ ਵਕਫ ਬੋਰਡ ਦੇ ਅੰਗੇਜ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ? ਜੀ, ਮੇਰਾ ਕਹਿਣਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਾਬਕਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵਕਫ ਬੋਰਡ ਕੇ ਜੋ ਚੇਅਰਮੈਨ ਲੈ ਗਏ ਥੇ, ਜੋ ਕਿਸੇ ਲੈ ਗਏ ਥੇ, ਜੋ ਯਾ ਤੋ ਉਨਕੋ ਅਗਰ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ ਜਿਸ ਕੋ ਚੇਅਰਮੈਨ ਲਗਾਏ, ਪੰਜਾਬ ਕਾ ਲੋਕਲ ਬੰਦਾ ਹੋ ਤੋ ਉਸਕਾ ਮੈਨੇ ਪੰਜਾਬ ਬਾਰੇ ਸਾਰਾ ਪਤਾ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਕਹਾਂ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਯੂਪੀ ਸੇ ਬੰਦਾ ਲਗਾਇਆ ਥਾ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਕਾ ਕੋ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਕਿਆ, ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਜੋ ਇਹ ਥੇ ਉਨਕੀ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਕੇ ਨਾਮ ਕੇ ਉਹਨੇ ਅਲਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕਰ ਦੀ, ਬੜਿਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਕੀ ਹੋ ਤਾਂ ਚਲੋ ਬਖਲਵਾਈ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਯਾਰ ਤੋ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ उन्होंने 13 ज़मीनें जो है अभी फिलहाल अलाउ की है, जिसमें देखो हमारी भावनाओं को बहुत ठेस पहुंची है, जहां पर कब्र फट रही है, कब्रें फट गए, हड्डियां निकल रही है हमारे मुर्दों की, और वो हमारे धार्मिक स्थान है, देखो वहां पर हमें बहुत ठेस लगी हमारे सुप्रीम को। अब आपकी मांग क्या? अब हमारी मांग है जी, चरणजीत सिंह चन्नी जी जो नए डिप्टी सीएम मुख्यमंत्री बने हैं जी, उनसे हमारी मांग है कि वो इसकी CBI जांच कराई जाए, और अगर देखो दोषी तो आपको सारा प्रूफ ही दिखा दिया कि है ही वो, उनको जुनेद रजा खान को सस्पेंड किया जाए, चेयरमैन से हटा जाए, और अच्छा जो बड़े अच्छा बंदा हो पंजाबी हो उसको चेयरमैन लगाया जाए, हमारी यही मांग है। उनसे भी हमारी दरख्वास्त है, और जितनी भी हमारी जो जो हमारे जो प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष हैं
सिद्धू साहब उनसे हमारी मेरी दरख्वास्त है कि इस पर जो है बहुत ज़्यादा जल्दी से जल्दी तवज्जो दी जाए। अगर ऐसा नहीं किया गया तो जैसे हमारे बहुत भाई ने कहा है कि अगर इसको इस मामले पे तवज्जो नहीं दी गई तो इसके बाद में हम तकरीबन 20 दिन के बाद में बड़ी कॉन्फ्रेंस बड़ा एक मुजाहरा लेके इसके इकट्ठा होकर के इस मामले को उठाएंगे। अगर ऐसा नहीं किया गया तो हम पूरे पंजाब के मुसलमानों को इकट्ठा करेंगे और इससे कि जब तक हमारे मसला हल नहीं होगा और इस पाबंदी नहीं लगाई जाएगी और जो हमारे मामले अलर्ट किए गए हैं उनको वापस नहीं किया जाएगा तो जब तक हम इस मुजाहरे को बराबर जारी रखा जाएगा। आजकल जो बरनाला के रायसर गांव में जो हो रहा है उसकी मैं सफाई पेश करना चाहूँगा। ये हकीकत है कि बोर्ड ने 16 कनाल और 10 कनाल ज़मीन लीज पे दी, वो इस वजह से कि जो गैर मुमकिन कब्रस्तान है उसको लीज करने की हमें इजाज़त है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। ये कोई हमने नई बात नहीं करी है। हाँ, उसमें माइनिंग हुई जिसकी हमने इजाज़त नहीं दी थी, और यूजुअली जब कहीं माइनिंग होती होती है तो कोई ना कोई हमें ख़बर कर देता है। इस मौके पे किसी ने हमें ख़बर नहीं करी कि वहाँ पे माइनिंग हो रही है। जब पता चला तो ईओ साहब को वहाँ भेजा गया और उन्होंने फिर उसका जो हालात हाजरा का उन्होंने मुआयना किया और ये बताया कि उसको हमने माइनिंग की परमिशन नहीं दी थी, लेसी को, उसने माइनिंग करी है। उसमें बोर्ड ने फिलहाल जो एक्शन लिया है वो ये है कि उसके हमने लीज़ कैंसिल कर दी। ये वाली लीज़ है निमुआ की, एक बंजर ज़मीन थी, उन्हें 3 साल के लिए एग्रीकल्चर के ऊपर दी गई है और इसके बोर्ड जो इसके जो चार्जेस हमने लिए हैं वो 50 बीघे के, वो 2,66,400 रुपये लिए हैं पर ईयर। एग्रीकल्चर ज़मीन के इतने पैसे कहीं नहीं लिए गए। दूसरा है रमीज राजा को 500 गज ज़मीन दी है, मुझसे कोई मतलब नहीं, एंड ही इज़ नॉट रजा, ही इज़ राजा, मुझसे कोई रिश्तेदारी नहीं। हाँ, मैं जानता हूँ, आई नो हिम। 500 गज ज़मीन इन्हें दी गई है 26,000 रुपये पर एनम पे, यानी 2,500 रुपये महीना पे इनको दिए गए प्लॉट रेजिडेंशियल। दूसरा है मोहम्मद अनस, अगेन मेरी कोई रिश्तेदारी नहीं है, ये 400 गज से दिया गया है 2,000 रुपये पर मंथ के ऊपर। तीसरा है एलम फूड्स को दिया है ऑल्सो 500 गज, ये 2,500 रुपये। और जो बाकी इस जगह चाचू माजरे में हुए हैं वो इससे ज़्यादा पे हुए हैं, क्योंकि इस पे हमने अपफ्रंट 2-2 लाख रुपए लिए हैं इनसे, उन लोगों से कम लिए हैं जो पहले हुए हैं, वो 1 लाख था, इनसे 2 लाख रुपए अपफ्रंट लोग हैं जिन्होंने ये लिए है। एक करण वणी साहब ने लिया है जिनका बार बार इन्होंने जिक्र किया है, और पुनीता सिंधु संधु, इनको हमने ज़मीन दी है रेजिडेंशल पर्पज़ के लिए 3,000 गज 26,000 रुपये महीने पर, कोई इनके साथ कोई हमने वो नहीं किया है। अमरदीप सिंह और अमृतपाल सिंह, मैं सीरियसली इन दोनों को नहीं जानता हूँ, मैं आपको बताऊँ, इनको हमने 2420 गज ज़मीन दी है 20,000 रुपये पर मंथ के ऊपर। करण वारिंग एंड पुनीता सिंधु, उनको संधु, इनको एक और संदीप, इनको एक और ज़मीन दी। मोहम्मद अनस, अगेन मेरी कोई रिश्तेदारी नहीं है, ये 400 गज से दिया गया है 2,000 रुपये पर मंथ के ऊपर। तीसरा है एलम फूड्स को दिया है ऑल्सो 500 गज, ये 2,500 रुपये। और जो बाकी इस जगह चाचू माजरे में हुए हैं वो इससे ज़्यादा पे हुए हैं, क्योंकि इस पे हमने अपफ्रंट 2-2 लाख रुपये लिए हैं इनसे, उन लोगों से कम लिए हैं जो पहले हुए हैं, वो 1 लाख था, इनसे 2 लाख रुपए अपफ्रंट चार्जेस लिए गए। यानी कि आपके कहने का मतलब है जिसने सबसे ज़्यादा हमें पैसे दिए उसको दिया है। एग्जैक्टली, जी एग्जैक्टली, वो
अगर मेरी रिश्तेदारी है भी तो उनसे पैसे मैंने ज़्यादा लिए। एक ये माजरी का है, इसमें हमने ये 36% ज़्यादा पैसा लिया है उनसे 3 साल की एग्रीकल्चर लीज करने के लिए। ये जसबीर सिंह और मोहम्मद सलीम दो लोग हैं जिन्होंने ये लिए है। एक करण वणी साहब ने लिया है जिनका बार बार इन्होंने जिक्र किया है, और पुनीता सिंधु संधु, इनको हमने ज़मीन दी है रेजिडेंशियल पर्पज़ के लिए 3,000 गज 26,000 रुपये महीने पे। कोई इनके साथ कोई हमने वो नहीं किया है। अमरदीप सिंह और अमृतपाल सिंह, मैं सीरियसली इन दोनों को नहीं जानता हूँ, मैं आपको बताऊँ, इनको हमने 2420 गज ज़मीन दी है 20,000 रुपये पर मंथ के ऊपर। करण वारिंग एंड पुनीता सिंधु संधु, इनको एक और संदीप, इनको एक और ज़मीन दी हमने। ऐसी बात ये है आपके के लिए है जी। और ये सब मेरे इर्द-गिर्द बैठे हुए खादिम हैं, जिसको ज़रूरत हो किसी वक्त भी किसी से इन लोगों से रब्ता करें, मुझसे रब्ता करें। मेरे पास ना तो अपॉइंटमेंट लेने की ज़रूरत है और ना किसी को मैं वापस करता हूँ। मुझसे ये हो सकता है कि 10-15-20 मिनट आपको बैठना पड़ जाए जी, तो ये तो मुमकिन है। मुस्लिम कौम अफवाहों में ना आए और किसी के बैठाने में ना आए, सीधा आपसे रब्ता कर सके, अगर उनको कोई प्रॉब्लम। हाँ, अपनी समझ से काम लें, देख लें कि इसमें कितनी सच्चाई है कितनी बुराई है। और मैंने जो बुरे काम किए हैं मुझे गोश गुजार करें ताकि मैं उन्हें दोबारा रिपीट नहीं कर सकूं, और अगर मैंने कोई अच्छे काम किए हैं तो उसको करें। अब अगर किसी मेंबर से कोई सवाल पूछना चाहें आप, दे आर ऑल प्रेजेंट हियर, आप इंडिविजुअली पूछ सकते हैं। इंडिया क्राइम न्यूज, जुर्म के खिलाफ जंग, आप देख रहे हैं इंडिया क्राइम न्यूज।